Every child's success story starts here. Every student who steps into success school shines with brilliance, sculptured by teachers, polished to perfection. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال الله تعالى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة صدق الله العظيم محترم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں آپ کے سامنے کچھ باتیں کر سکوں اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے سچ نیوز کے چیف ایڈیٹر چیئرمین عالی جناب الحاج محمد شرف الدین صاحب کا کہ جنہوں نے مجھے یہاں کچھ لب کشائی کا موقع عنایت فرمایا سب سے پہلے تو میں عوام الناس کو رمضان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کے برکت سے ہم سب کی مغفرت کے فیصلے فرمائے اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے نمازوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے قرآن کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے ناظرین اکرام ہماری زندگی میں یوں تو رمضان الحمدللہ بہت بار آیا ہے اور رمضان کے بارے میں ہم نے بہت سنا ہے رمضان لفظ جو ہے رمضان اس میں پانچ حرف ہیں بہت بار ہم نے سنا ہے تو گزشتہ ماہ جو گزرا ہے شعبان اس میں کسی صاحب نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ رمضان کا مطلب کیا ہے رمضان کا آخر مطلب ہے کیا تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ رمضان میں پانچ حرف ہیں پہلا را میم ضاد الف نون اس کا مطلب یہ ہے اس کا اصل مطلب یہ ہوتا ہے کہ را سے رحمت اور آپ سب دیکھتے ہیں آپ سب کو بھی معلوم ہے حدیثوں میں آتا ہے علماء فرماتے ہیں کہ رمضان کا پہلا عشرہ رحمت کا ہے تو اس سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ را سے رحمت اور اس کے بعد حرف آتا ہے میم میم سے مغفرت جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کا دوسرا مہینہ دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے تو را سے رحمت پہلے پھر میم سے مغفرت اور اس کے بعد آتا ہے غاد غاد سے اللہ تعالیٰ امت کی ضمانت دیتا ہے کہ میں اس کو جہنم سے آزاد کروں گا اللہ تعالیٰ نبی سے کہتے ہیں کہ میں ضمانت دیتا ہوں کہ آپ کی امتی کو میں جہنم سے آزاد کروں گا میرے بھائیوں اس سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ را سے رحمت اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے میم سے مغفرت ہوتی ہے اور ضاد سے اللہ تعالیٰ ضمانت دے رہا ہے کہ میں اپنے بندوں کو معاف کروں گا ان کے گناہوں کو ایسے مٹا دوں گا کہ جیسے انہوں نے کچھ کیا ہی نہ ہو اور اس کے بعد حرف آتا ہے الف الف سے الفت دیکھیے الفت اور محبت میں بہت فرق ہے یہ تو لوگ جو ہے کہتے ہیں کہ الفت محبت دونوں ایک ہے میں آپ کو بتا دوں یہ دو الگ الگ چیز ہیں محبت تو وہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو کچھ گفٹ دیا اور آپ نے مجھے کچھ گفٹ دیا یہ محبت ہے ہم ایک دوسرے کی محبت کو ہم برقرار رکھ رہے ہیں میں نے آپ کو کچھ تحفہ دیا آپ نے ریٹرن گفٹ مجھے کیا یا کوئی اور تحفہ مجھے دیا تو اس کو کہتے ہیں محبت لیکن الفت جو ہے الفاظ الفت کا جو ورڈ ہے وہ ہوتا ہے کہ ایک تو کوئی آدمی میرے بارے میں برا کہے یا برا سوچے اور مجھے معلوم ہے کہ فلاں شخص میرے بارے میں برے خیالات رکھتا ہے میرے بارے میں لوگوں کے سامنے غلط بیان بازی کرتا ہے باوجود اس کے ہم اللہ کی رضا کے لیے اس کے پاس جاتے ہیں اور اس سے اچھا بات کرتے ہیں اس کو گلے لگاتے ہیں اس کو کہتے ہیں الفت تو میرے بھائیوں 11 مہینے محبت کرنے کا ہے اور اس مہینے الفت کرنے کا ہے الفت کو پیدا کرنا اور الفت کرتے محبت کو محبت کا حق ادا کرنا اب رہ گیا حرف نون نون سے نور خداوندی تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ رمضان میں اللہ تعالیٰ رحمت مغفرت
हम सब को जहन्नम से आज़ादी की ज़मानत दे रहा है और हम सब को अल्लाह ताला अपने नूर के साए में इंशाअल्लाह जगह अता फरमाएगा। तो मेरे भाइयों बुज़ुर्गों, रमज़ान का महीना जो है बहुत ही बड़ा अजमत वाला है, बहुत ही ज़्यादा क़दरदानी करने की हमको ज़रूरत है। आज हम सब देख रहे हैं कि माशाल्लाह गर्मी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, गर्मी इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि रोज़े रहने में बहुत लोगों को तकलीफ़ महसूस हो रही है और कहते हैं कि बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि लंबे लंबे रोज़े हैं, चिलचिलाती हुई गर्मी है। तो मैं आपको एक बात बता दूं, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कुरान में कि ऐ मेरे बंदों, फिक्र मत करो, घबराओ मत, ये जो तुम रोज़े रह रहे हो, तुमसे पहले जो मुसलमान गुजरे हैं, जो नबी गुजरे हैं, जो सहाबा गुजरे हैं, ये उन पर भी फ़र्ज थे। और अल्लाह ताला जो है हमको तसल्ली दे रहे हैं, दिलासा दे रहे हैं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अललदीन मिन क़ब्लिकुम, ये तुमको खौफ खाने की, गमज़दा होने की ज़रूरत नहीं है, तुमसे पहले जो उम्मत गुजरी है उन्होंने भी रोज़ा रखा है, उनका जो रोज़ा रहता था बहुत लंबे लंबे वक्त का हुआ करता था। आज तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही हमको जो है कम वक्त में जो है रोज़ा हम रह रहे हैं, 16-17 घंटे का हमारा रोज़ा हो रहा है ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन जो पिछले जो उम्मत गुजरी है, जो मुसलमान जो पहले हमसे आके जा चुके हैं, उनका रोज़ा बहुत ज़्यादा लंबा होता था। एक सहाबी हैं मदीने में, वो रोज़ा थे तो, और उस ज़माने में रोज़ा जो है 24-24 घंटे का हुआ करता था। तो वो हज़रत, उन सहाबी का नाम था हज़रत क़ैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो जब रोज़े में थे और बहुत गरीब सहाबी थे, वो किसी जंगल झाड़ी में अपना कुछ काम, मजदूरी का काम किया करते थे, और वो काम करके थक हार के इफ्तार के वक्त में अपने घर पहुँचे और उनकी बीवी से कहा कि इफ्तारी लाइए, इफ्तार का वक्त हो गया है। तो उनकी बीवी ने कहा कि जी अभी तो इफ्तार मैंने बनाया नहीं है, आप कुछ देर आराम करें, इंशाल्लाह मैं फ़ौरन इफ्तारी बनाकर मैं आपके सामने पेश करती हूँ, फिर इफ्तार करेंगे इंशाल्लाह। तो वो बेचारे थके हुए थे और इफ्तार का वक्त हुआ, वो पानी पिए और सो गए। तो उस ज़माने में ऐसा था, जो आदमी इफ्तार खोले और सो गए तो उसका रोज़ा जो है शुरू हो जाता था अगले दिन का। अब यानी कि मिसाल के तौर पर मैं आपको समझाता हूँ कि मैंने रोज़ा रखा और रोज़ा रखने के बाद मैं इफ्तार के टाइम पे इफ्तार किया, कुछ पानी वानी पिए, खाए पिए, और मैं अगर सो गया, मुझे नींद लग गई, तो मैं दूसरे रोज़े में दाखिल हो गया, यानी कि तीसरा रोज़ा आज चल रहा है, तो मैं चौथे रोज़े में दाखिल हो गया। तो वो उन सहाबी की जो है वैसे नींद लग गई, नींद लगने के बाद उनकी अहलिया आए, बीवी आई, उठाई उनको, जब उठाई तो देखे तो उठे, और उठने के बाद उन्होंने कहा कि आपका तो रोज़ा शुरू हो गया, आप तो सो गए थे। तो वो सहाबी बहुत ज़्यादा गमज़दा हुए, रोने लगे कि या अल्लाह, मैंने कुछ नहीं खाया, मैं कुछ नहीं पिया, मैं थका हुआ था, मैं हारा हुआ था, मैं कामों में इतना मसरूफ़ था, मैं थक हार के आया, लेटा, मुझे नींद लग गई, और फिर से मेरा दूसरा रोज़ा शुरू हो गया। तो वो सहाबी दूसरा, अब रोज़ा थे तो थे, अब रोज़ा रहने के बाद एक रिवायत में आता है कि दूसरे दिन जहर की नमाज में आपको चक्कर आई और आप गिर गए। एक रिवायत में ये आता है कि नमाज में चक्कर आई, और एक रिवायत में ये आता है कि नमाज पढ़कर आप जो है अपने घर जा रहे थे तो चक्कर आकर आप ज़मीन पर गिर गए। तो ये बात जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चली, और जब आपको पता चली तो आपने हाथ उठाकर कहा कि या अल्लाह, मेरी उम्मत पर रहम फरमा, रोज़ों में जो रोज़े का वक्त है या अल्लाह उसको कम कर दीजिए, मेरी उम्मत बहुत कमज़ोर है, मेरी उम्मत इस तरीके का रोज़ा नहीं रख सकती है, आप लिहाजा इस वक्त को कम कर दीजिए। जैसे ही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ अल्लाह की बारगाह में उठे, आँखों से आंसू का कतरा अभी ज़मीन पर नहीं गिरा, उससे पहले अल्लाह ने वक्त को बदल दिया। और अल्लाह फरमा रहे हैं, वकुलु वशरबु हत्ता यतबयना लकुमुल खैतुल अबयज़ु मिनल खैतिल अस्वदि मिनल फज्र सुम्मा तिमुस्सियाम इलल लैल। अल्लाह फरमा रहे हैं कि ऐ मेरे बंदों,
मैं तुम्हें वक्त दे रहा हूँ इफ्तार से लेकर सुबह सादिक तक, सुबह सहरी के वक्त तक, आखिर वक्त तक तुम खाते रहो, पीते रहो, अपनी सेहत का ख्याल रखो। जब वक्त ख़त्म हो जाए तब तुम रोज़े की नियत कर लो, और जब इफ्तार का वक्त आए तो फौरन इफ्तार करो, और ताकि तुम्हारी भूख भी, तुम्हारी प्यास भी ज़्यादा तुमको महसूस ना हो। मैं अपने बंदों के ऊपर रहम करना चाहता हूँ, मैं अपने बंदों पर रहम करता हूँ, क्योंकि मैं गफूरुर रहीम हूँ। तो इस तरीके से जो लोग कहते हैं कि रमज़ान के रोज़े बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहे हैं, तो आजकल के जो हमारे रोज़े हैं वो तो 15 घंटे, 16 घंटे, 17 घंटे के होते हैं। तो उस ज़माने के रोज़े से अगर आज के रोज़ों को हम कंपेयर करें, अगर आज के किसी मुसलमान को पकड़ के कहे कि भाई आपको 24 घंटे का रोज़ा रहना है, सिर्फ आपको इफ्तार के इफ्तार का करने का टाइम आपको दिया जाएगा 15-20 मिनट, उसके बाद फिर आपका दूसरा रोज़ा शुरू हो जाएगा, तो आजकल का कोई मुसलमान इस चीज़ को करने तैयार नहीं होगा। वजह यही है। और अल्लाह ताला जैसे ही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के सामने हमारे लिए दुआ की, तो इससे ये पता चलता है कि हमारे नबी हमसे कितना मोहब्बत करते थे, और आज हम उन्हीं की सुन्नतों का जनाजा निकाल रहे हैं, उन्हीं के सुन्नतों का हम मजाक उड़ा रहे हैं, उन्हीं के बताए हुए रास्तों पर हम चलना नहीं चाहते। अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमा रहे हैं, ए मेरे बंदे, मैं जन्नतुल फिरदौस तुझे अता करूँगा, जन्नतुल फिरदौस मैं तुम्हें अता करूँगा, मैं जन्नतुल फिरदौस किसी और उम्मत को अता नहीं करूँगा, बस मेरे प्यारे नबी की उम्मत को मैं अता करूँगा। लेकिन मैं जो चीज़ तुमको कहता हूँ, मैं जो चीज़ तुमको करने के लिए बोलता हूँ, तुम उस पर अमल कर लो, मैं जन्नतुल फिरदौस के फैसले करूँगा। अल्लाह ताला इसी को कुरान में फरमा रहे हैं, इन्नल लदीन आमनु व अमिलुस सालिहात कानत लहुम जन्नतुल फिरदौस नुज़ुला खालिदीन फीहा ला यबगून अनहा हिवला। ऐ मेरे प्यारों, ऐ मेरे बंदों, ऐ मुझसे बिछड़े हुए बंदों, तुम ज़मीन पर अमल सालिहा करता जा, मैं आसमानों पर तेरी मग़फ़िरत के फ़ैसले करता जाऊँगा। तो वो है अल्लाह, वो है जो हमें इतनी मोहब्बत से पुकारता है कि ऐ मेरे बंदे आजा, मेरे करीब आजा, मेरे पास आजा, कहाँ तू मुंह छुपाए हुए भाग रहा है मस्जिद के सामने से। आज हम ये देखने में आता है कि फ़र्ज़ नमाजें हो रही हैं और हम इतनी स्पीड के साथ बाइक से गुजर जाते हैं कि ऐसा लगता है कि मस्जिद के इमाम साहब, मस्जिद के मौज़िन साहब को हम कर्ज़ा देना बाकी हो, कहीं अगर वो हमें देखें तो हमारा हाथ पकड़ के कहीं अंदर ना ला लें। इस ऐसा खौफ होता है, ऐसा महसूस होता है कि मस्जिद के अंदर लेके जाके आपको फांसी दे दी जाएगी। इस तरीके से मस्जिद के आगे से हमारे भाई गुजर जाते हैं, हमारे बुजुर्ग गुजर जाते हैं, लेकिन तौफीक नहीं होती कि अल्लाह के घर में आकर फ़र्ज़ नमाज अदा करें। मेरे प्यारों, रमज़ान का ये जो महीना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें दिया है, ये अल्लाह ही का फजल व करम है, अल्लाह ही का एहसान है कि हम जैसे गुनहगार बंदों को, हम जैसे जानी बंदों को अल्लाह ताला ने फिर से ये मुबारक महीना अता किया, ताकि हम अल्लाह को मनाते हुए, अल्लाह की इबादत करते हुए, नमाज़ों की पाबंदी करते हुए, कुरान की तिलावत करते हुए, अपने अल्लाह से हाथ उठाकर मग़फ़िरत की दुआ तलब करें। और अल्लाह ताला कह रहा है कि मेरे बंदे, तू मुझसे मांग, मैं तुझे अता करके रहूँगा। ये महीना रहमत वाला महीना है, ये महीना मग़फ़िरत वाला महीना है, ये महीना मांगने वाला महीना है। तू मांगता जा, तू मांगते मांगते थक जाएगा, मैं तुझे अता करते करते नहीं थकूँगा। अल्लाह फरमा रहा है कि मेरे बंदे, तू मेरा जिक्र कर, मैं तेरा जिक्र करूँगा। फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। मेरे बंदे, तू आज अपनी ताकत के मुताबिक मेरा नाम ले ले, मैं अपनी कुदरत के मुताबिक तेरा नाम लूँगा। तू मांगते मांगते, तू मेरा जिक्र करते करते थकेगा, मैं तेरा जिक्र करते करते, तुझे याद करते करते कभी नहीं थकूँगा। तेरी ताकत ख़त्म हो सकती है, मेरी कुदरत कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। ये अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है। मेरे प्यारों, जब हम कुरान पढ़ेंगे, कुरान को समझने की कोशिश करेंगे, तब हमको पता चलेगा कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है। अभी मैं जो आपके सामने आयत पढ़ा, दूसरे पारे की आयत है, दूसरे पारे के दूसरे सफ़े की आयत, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। तो मेरे प्यारों, इल्म सीखने की कोशिश कीजिए, इल्म को हासिल करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इस्लाम हमेशा तालीम पर जोर दिया है कि चाहे वो दुनिया की तालीम हो या दीन की,
इल्म के बगैर इंसान ऐसे है जैसे पानी के बगैर मछली, समंदर के बिना कश्ती, चांद के बिना चांदनी, सूरज के बिना रोशनी, आग के बिना गर्मी, बर्फ़ के बिना सर्दी, खुशबू के बिना गुलाब और शमा के बगैर परवाना। तो जो इल्म हासिल नहीं करता है वो उनकी तरह होता है, वो उन जैसे लोगों की तरह होता है जो जिनकी ज़रूरत इस दुनिया में कुछ नहीं है। अगर हम देखें तो टेनिस की सानिया से लेके पॉलिटिक्स की सोनिया तक सब ने इल्म हासिल किया अपनी काबिलियत के बिना पर, अपने हुनर के बिना पर। सारी दुनिया आज उन्हें जानती है, चाहे वो कोई भी हो। इल्म अगर इंसान की ज़िंदगी में नहीं है तो वो इंसान कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज है, दीन का इल्म सीखना। आज हम दुनियावी इल्म सीख रहे हैं। मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, मैं उन माँ बाप से गुजारिश करता हूँ जो अपने बच्चों को दुनियावी इल्म दे रहे हैं, मैं उनसे कहता हूँ, मैं गुजारिश करता हूँ कि अपने बच्चों को दीन का इल्म भी सिखाइए। क्योंकि ये दुनिया की डिग्रियाँ, ये दुनिया के अच्छे अच्छे पोस्ट सिर्फ आपकी जब तक सांस चल रही है उस वक्त तक आपका साथ देंगे, उस वक्त तक आपका साथ देंगे। आपके कंधे से कंधा मिलाकर आपके साथ खड़े रहेंगे, आपके कदम से कदम मिलाकर ये चीज़ें आपके साथ चलती रहेगी। लेकिन जैसे आपकी सांस बंद हुई, लोग कहेंगे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तब ये सारी डिग्रियां, ये सारी पोस्ट आपके कुछ काम आने वाली नहीं है, ना कब्र में काम आएगी, ना कयामत के दिन काम आएगी। लेकिन जो कुरान का इल्म होगा, जो दीन हम सीखेंगे, जो इस्लाम को हम फैलाएंगे, उससे, उसकी बरकत से अल्लाह ताला हमें दुनिया में भी कामयाब करेगा और आखिरत में भी कामयाब करेगा। और जो लोग सिर्फ इसी तरीके की ज़िंदगी गुजारते हैं, दुनिया में ही मसरूफ़ हो जाते हैं, दुनिया के कामों में मसरूफ़ हो जाते हैं, अल्लाह से गाफिल हो जाते हैं, अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है कुरान में, खसीरत दुनिया वल आखिरा ज़ालिका वल खुसाल मुबीन, उसकी ज़िंदगी, उसकी दुनिया भी बर्बाद और उसकी आखिरत भी बर्बाद। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, अल्लाह ताला की इबादत है, बहुत ही अहम इबादत है नमाज, नमाजों की पाबंदी करिए, कुरान की तिलावत कीजिए। मुझे एक छोटा सा वाकया याद आ रहा है कि अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ सारे मुसलमानों का जब हिसाब किताब लेंगे तो कुछ बेनमाजी होंगे उसमें, नमाजियों को अलग रखेंगे, बेनमाजियों को अलग रखेंगे। तो बेनमाजियों में से सबसे पहले उस बेनमाजी को बुलाएंगे जो दुनिया में बादशाह था, जो दुनिया में वज़ीर था, जो दुनिया में नवाब था। अल्लाह उन बेनमाजियों को बुलाएंगे और पूछेंगे कि ऐ मेरे नाफरमान बंदे, तूने क्यों नमाज नहीं पढ़ी? तो वो नवाब, वो बादशाह, वो आदिल, वो वज़ीर, वो ये कहेंगे कि या अल्लाह मुझे हुकूमत संभालनी थी, या अल्लाह मुझे शहर की सेफ्टी को देखना था, इसीलिए आपके इतनी बड़ी इबादत हमसे छूट गई, हमसे हो नहीं पाई। तो अल्लाह ताला उनके मुकाबले में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बुलाएंगे और कहेंगे ये भी मेरे दो बंदे हैं, ये मेरे नबी हैं, मैंने तुमको इनसे ज़्यादा इख्तदार दिया, इनसे ज़्यादा दौलत दी, तुमसे ज़्यादा इनको मैंने बादशाहत दी, तुमसे ज़्यादा मैंने इनको इख्तदार दिया, हर चीज़ में तुमसे ज़्यादा मैंने इनको अता किया, बावजूद उसके इन्होंने कभी भी मेरी इबादत में कोई कमी नहीं लाई। और अल्लाह ताला फरिश्तों से कहेंगे, फरिश्ते आओ और उठाओ इन लोगों को, उठाओ इन नाफरमानों को, ले जाओ और ले जाकर जहन्नम में डाल दो। उसके बाद अल्लाह ताला कुछ और बेनमाजी को बुलाएंगे, उनसे पूछेंगे कि भाई आप, अल्लाह ताला पूछेंगे कि ऐ नाफरमान बंदे, तूने क्यों नमाज नहीं पढ़ी? तो वो बंदे कहेंगे अल्लाह से कि अल्लाह हम दुनिया में बहुत बीमार रहा करते थे, हमारी तबीयत अक्सर ख़राब रहा करती थी, जिस्म में जान नहीं थी, हालात हमारे अच्छे नहीं थे, इसीलिए आपकी इतनी बड़ी इबादत हमसे छूट गई। तो अल्लाह ताला उनके मुकाबले में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बुलाएंगे और कहेंगे मैंने इनको, तुमसे ज़्यादा मैंने इनको बीमारियां दी, तुमसे ज़्यादा ये बीमारियों में मुबतला थे, तुमसे ज़्यादा बीमारियों की वजह से ये परेशान थे, लेकिन इन्होंने कभी भी मेरा जिक्र करना नहीं छोड़ा, कभी भी मेरी इबादत में कोई कमी नहीं लाई, कभी भी मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं लाई। उसी तरीके से फरिश्तों को बुलाएंगे और कहेंगे अल्लाह इनको भी उठाओ और इनको भी ले जाकर जहन्नम में डाल दो।
उसके बाद अल्लाह ताला कुछ नाफरमान मर्द को बुलाएंगे, कुछ नाफरमान औरतों को बुलाएंगे और उनसे कहेंगे कि ऐ मेरे बंदों, तुमने क्यों नमाज नहीं पढ़ी? तो वो कहेंगे, या अल्लाह, हमें हमारे घर में बच्चों को संभालना था, बहुत तकलीफ थी हमारे घर में, बहुत गुर्बत थी, हम बहुत परेशान रहा करते थे, हम बहुत मायूस रहा करते थे, क्योंकि हमारे पास इन बच्चों की किफ़ालत करने का सामान हमारे पास नहीं था, हम अच्छी तरीके से इनकी परवरिश नहीं कर पा रहे थे, हम बहुत मायूस रहते थे, उदास रहते थे, इसी वजह से हमसे आपकी इतनी अहम इबादत छूट गई। अल्लाह ताला उनके मुकाबले में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को बुलाएंगे और कहेंगे कि मैंने तुमसे ज़्यादा इनको बेटे अता किए, मैंने इनको हज़रत यूसुफ़ की जुदाई का गम भी दिया, लेकिन इन्होंने कभी भी मुझसे मुंह नहीं मोड़ा, कभी भी मेरी मोहब्बत में कोई कमी नहीं लाई, कभी भी इन्होंने मुझे हमेशा ये पुकारते रहे, कभी मुझे छोड़कर किसी और को इन्होंने नहीं पुकारा। फरिश्तों से कहेंगे, उठाओ इनको, ले जाकर जहन्नम में डाल दो। इसी तरीके से आखिरी में अल्लाह ताला उन नाफरमान बंदियों को बुलाएंगे, उन नाफरमान औरतों को बुलाएंगे जो बेनमाजी थे, उनसे कहेंगे कि तुमने क्यों नमाज नहीं पढ़ी? तो वो बेनमाजी औरतें कहेंगे कि या अल्लाह, हमारे शौहर बहुत जालिम थे, ये आप भी जानते हैं, आप भी इस बात के गवाह हैं, मैं भी गवाह हूँ, ये फरिश्ते भी गवाह हैं, खुद मेरा शौहर भी जानता है कि वो कितना बड़ा जालिम था, कोई अगर मुझसे काम छूट जाता तो वो मुझे मारा करता था, वो मुझ पर बेहद जुल्म किया करता था। तो अल्लाह ताला उनके मुकाबले में हज़रत आसिया को बुलाएंगे जो फिरौन की बीवी थी और कहेंगे कि ये भी मेरी एक मासूम बंदी है, ये फिरौन की बीवी थी दुनिया में, फिरौन तुम्हारे शौहर से ज्यादा जालिम था, फिरौन इतना बड़ा जालिम था कि दुनिया जानती है, तुम्हारे शौहर से ज्यादा फिरौन जो है इनके ऊपर जुल्म किया करता था, लेकिन इन्होंने कभी भी मेरी इबादत में कोई कमी नहीं लाई, कभी मेरे जिक्र में कोई कमी नहीं लाई, कभी मेरी छोटी बड़ी इबादत में कभी कोई कमी नहीं लाई, हमेशा मेरे जिक्र में मशगूल रहती थी और जिक्र करते करते ये इस दुनिया से चली गई और ये मेरे पास आ गई। फरिश्तों से कहेंगे, उठाओ इन नाफरमान बंदियों को और ले जाओ, ले जाकर जहन्नम में डाल दो। तो जहन्नम के मालिक, जहन्नम के फरिश्ते जो मालिक हैं, वो कहेंगे, मा सलककुम फी सकर, कि तुम किस जुर्म में आए हो? तो वो बेनमाजी, वो जो जहन्नम में लोग आए हैं, वो कहेंगे, कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम दुनिया में बेनमाजी थे, हम दुनिया में नमाज नहीं पढ़ते थे, जिसकी वजह से अल्लाह ने हमें जहन्नम में डाल दिया। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों, ये है नमाज ना पढ़ने का अंजाम। अगर हम सोचते हैं कि हम बच जाएंगे, आज नहीं कल से हम नमाज पढ़ना शुरू करेंगे, तो कल किसने देखा है? ये ख्वाब गफलत की ज़िंदगी में मत जियो, इस ख्वाब गफलत से जागो। मेरे प्यारों, पिछले साल तो लॉकडाउन था, पिछले साल हम मस्जिदों में जाकर इबादत नहीं कर सकते थे, क्योंकि एक ख़तरनाक वबा जिसे सारी दुनिया कोरोना वायरस के नाम से जानती है, वो आज भी चल रही है। पुलिस वाले हमारी सेफ्टी के लिए रोडों पर खड़े रह रहे हैं, चाहे वो धूप रहो, बारिश रहो, रात का सन्नाटा रहो, पुलिस वाले खड़े हैं ताकि मुसलमान, ताकि इंसानियत बची रहे। मैं बहुत दिनों से मैं देख रहा हूँ यही आपके इस सच न्यूज़ चैनल पर कि पुलिस वाले रातों में जो लोग घूम रहे हैं उनके ऊपर पुलिस वाले सख्ती कर रहे हैं। बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि रात मैंने आराम के लिए बनाई है। जब अल्लाह ताला खुद बोल रहे हैं कि मैंने रात आराम के लिए बनाई, तो क्या ज़रूरत है मेरे भाइयों आपको इस तरह घूमने की? आपके इस तरह घूमने से कई हादसात पेश आते हैं, आप नहीं करेंगे लेकिन शक व शुबा में आप भी आ जाएंगे। मेरे प्यारों, घर में रहिए, अपने बीवी बच्चों के साथ रहिए, अपने बीवी बच्चों का, अपने माँ बाप का, अपने रिश्तेदारों का, अपने पड़ोसियों का हक अदा कीजिए, उनके साथ मोहब्बत के साथ उनसे पेश आइए, क्योंकि अगर आप मोहब्बत के साथ पेश नहीं आएंगे तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। इसका अंजाम ये होगा कि आपको भी किसी रोज़ कोई रास्ते पर आपके साथ भी जुल्म आपके साथ भी किया जाएगा, क्योंकि आज के जो शहर के हालात हैं वो बहुत ज़्यादा बिगड़े हुए हैं। लेकिन हमें ये उम्मीद है
हमें ये उम्मीद है हमारी पुलिस इंशाल्लाह हमारा हम सब का साथ देगी और इस शहर को अमन व अमान के साथ रखेगी और इस शहर के लोगों की हिफाजत करेगी। अल्लाह ताला से हमें उम्मीद है अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए और अल्लाह ताला हम सब को नमाज़ पढ़ने की, कुरान पढ़ने की, सुन्नतों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। जितनी बातें कही गई हैं अल्लाह हम सब को कहने सुनने से अदा अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जर्मन टेन हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुतालिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, आईसीयू, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गायनेकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन टेन ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।